নতুন আফ্রিকান জাতির উন্নয়ন কাজকে ত্বরান্বিত করতে বাংলাদেশের শান্তি রক্ষীদের অবদানে কৃতজ্ঞতা হিসেবে দক্ষিণ সুদান সরকার দেশটির রাজধানী জুবায় একটি সড়কের নাম বাংলাদেশ রোড করেছে। শনিবার পররাষ্ট্র মন্ত্রণালয়ের এক সংবাদ বিজ্ঞপ্তিতে তথ্য জানানো হয়। এতে বলা হয়, দক্ষিণ সুদানে মোতায়েনরত বাংলাদেশ জাতিসংঘ শান্তিরক্ষা প্রকৌশল দলের সহায়তায় রাস্তাটি নির্মাণ করা হয়েছে। বাংলাদেশ জাতিসংঘ শান্তিরক্ষা প্রকৌশল দল দক্ষিণ সুদানের জনগণ ও সরকারের কাছ থেকে बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एहसान खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन। नाज़रीन, आपके लिए जो वीडियो लेकर आए हैं वो बहुत ही अच्छी वीडियो, उसका टाइटल मैं बताता हूँ फिर उस पर बात करेंगे जी। आर रोड इन साउथ सूडान हैज़ बीन नेम्ड बांग्लादेश रोड 2021। जी हाँ, TRM ये जो चैनल है। नाज़रीन, ये टाइटल मैंने इस वीडियो का बताया है कि सूडान में एक रोड बनाया गया है जिसका नाम बांग्लादेश से रखा गया, उस रोड का नाम बांग्लादेश रखा गया है, उस सड़क का। बहुत ही अच्छी बात है कि बांग्लादेश की जो पॉपुलैरिटी है, बांग्लादेश फेमस है इस वक्त दुनिया में, और उनके नाम से रोड का नाम रखा जा रहा है, सड़क का नाम रखा जा रहा है। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, बहुत बड़ी बात है बांग्लादेश के लिए, बांग्लादेश की कौम के लिए। देखें जी, एक रोड बनता है सूडान में और उसका नाम रख दिया जाता है। लें जी, कैसी ये खूबसूरत वीडियो होगी, अब तो ये देखने से पता चलेगा। हमारे साथ जुड़े रहिएगा व्यूअर्स, यकीनन ये वीडियो बहुत ही अच्छी है और आप ये वीडियो देखें, मैं भी ये वीडियो देखता हूँ फिर इस पर बात करेंगे, रिएक्शन भी देंगे। व्यूअर्स, अगर अभी तक आपने एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया, नए आए हैं, अभी अभी विजिट किया है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें और लाइक करना नहीं भूलना, लाइक भी कीजिएगा। बढ़ते हैं जी वीडियो की तरफ, आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, ये आखिर तक देखिएगा क्योंकि इसके ऊपर बड़ी मजे मजे की बात भी करने वाले हैं, तजिया भी देने वाले हैं और साथ ही रिएक्शन भी। ले जी, 3, 2, 1 एंड क्यू। শান্তি বজায় রাখতে ও একই সাথে নতুন আফ্রিকান জাতির উন্নয়ন কাজকে ত্বরান্বিত করতে বাংলাদেশের শান্তি রক্ষীদের অবদানে কৃতজ্ঞতা হিসেবে দক্ষিণ সুদান সরকার দেশটির রাজধানী জুবায় একটি সড়কের নাম বাংলাদেশ রোড করেছে। শনিবার পররাষ্ট্র মন্ত্রণালয়ের এক সংবাদ বিজ্ঞপ্তিতে তথ্য জানানো হয়। এতে বলা হয়, দক্ষিণ সুদানে মোতায়েনরত বাংলাদেশ জাতিসংঘ শান্তিরক্ষা প্রকৌশল দলের সহায়তায় রাস্তাটি নির্মাণ করা হয়েছে। বাংলাদেশ জাতিসংঘ শান্তিরক্ষা প্রকৌশল দল দক্ষিণ সুদানের জনগণ ও সরকারের কাছ থেকে তাদের জন্মক্ষেত্র নির্মাণ কাজের জন্য ব্যাপক প্রশংসা পেয়েছেন। দক্ষিণ সুদান সফররত পররাষ্ট্রমন্ত্রী ডক্টর এ কে আব্দুল মোমেন শুক্রবার জুবায় দক্ষিণ সুদানে ভারপ্রাপ্ত প্রতিরক্ষামন্ত্রী জেনারেল বালকের সাথে বৈঠককালে বিষয়টি নিয়ে আলোচনা হয়। বৈঠকে বালক দক্ষিণ সুদানের অবকাঠামো উন্নয়নে বাংলাদেশের শান্তিরক্ষীদের অবদানের পাশাপাশি স্বাস্থ্যসেবার অবদানের প্রশংসা করেন সুদানের প্রতিরক্ষামন্ত্রী এ সময় প্রশিক্ষণ শৃঙ্খলাবদ্ধ দক্ষ হওয়ার জন্য বাংলাদেশের শান্তিরক্ষীদের প্রশংসা করেন। তিনি আশা প্রকাশ করেন, দক্ষিণ সুদানে বাংলাদেশিরা দুই দেশের মধ্যে দ্বিপাক্ষিক সম্পর্ক উন্নয়নে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করবে। বন্ধুরা, খবরের ব্যাপারে আপনাদের মন্তব্য আপনারা অবশ্যই কমেন্টের মাধ্যমে জানিয়ে দিবেন। জবরদস্ত। তো বন্ধুরা, এই খবরটি বাংলাদেশের বড় বড় গণমাধ্যম থেকে সংগ্রহ করা হয়েছে। আপনারা যদি চান তাহলে গুগলের মাধ্যমে এই খবরের সত্যতা যাচাই করতে পারেন। আর আজকে ভিডিওটি এই পর্যন্তই ছিল। আশা করি ভিডিওটি আপনার পছন্দ হয়েছে। যদি ভিডিওটি আপনার পছন্দ থাকে তাহলে অবশ্যই ভিডিওটিকে একটি লাইক দিবেন, আর পছন্দ না হলে অবশ্যই একটি ডিসলাইক দিবেন। তো নেক্সট আপডেশন আর কিছু ইন্ডাস্ট্রি ভিডিও নিয়ে হাজির হবে। ততক্ষণ পর্যন্ত আপনারা সকলেই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, যত সময় বাসা থাকার চেষ্টা করবেন। व्यूअर्स, आपने वीडियो तो देख ली है, वीडियो बहुत ही शानदार बनाई गई है। व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि इसका जो टाइटल है वीडियो का, रोड इन साउथ सूडान हैज़ बीन नेम्ड बांग्लादेश रोड, बांग्लादेश का नाम रखा गया है। जनूबी सूडान का एक इलाका है जुब्बा, वहाँ पर ये रोड बनाया गया है। मैं कहता हूँ ये बहुत ज़्यादा जो सूडान के लोग हैं उनकी मोहब्बत है, ये लव करते हैं बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश की पीपल के साथ। व्यूअर्स, इसकी एक और भी वजह है क्योंकि बांग्लादेश ने जिस तरह इनकी इमदाद की है, हेल्प की है, डोनेशन दी है, ऐसे कोई कंट्री नहीं करता। बांग्लादेश ने बढ़ चढ़ कर जितने भी अपने जैसे सोमालिया है और इसी तरह सूडान को भी डोनेशन दी है, मेरे ख्याल में इस तरह वो लोग भी अब बांग्लादेश से मोहब्बत करते हैं। नाज़रीन इकराम, बांग्लादेश के जो अमन फौजियों के तावन पर शुक्रिया अदा करते हुए जनूबी सूडान हुकूमत ने मुल्क के दारुल हुकूमत जुब्बा में एक सड़क का नाम बांग्लादेश रोड रखा है और बांग्लादेश अकवामे मुत्तहिदा की अमन की इंजीनियर टीम जनूबी सूडान में
तैयनात है। बांग्लादेश के अक़वामे मुत्तहिदा की अमन की जो इंजीनियरिंग टीम को जनूबी सूडान के अवाम और हुकूमत की तरफ से इनकी अवामी तमीराती काम के लिए वसी पैमाने पर पजीराई मिली है। और इसके साथ साथ वज़ीर ख़ारजा ने जनूबी सूडान का दौरा किया है और AK अब्दुल मोमिन ने जुमे को जुबा में जनूबी सूडान के कायम मकाम वज़ीर दिफा लोग से मुलाकात के दौरान इस पर मसले पर तबादला ख्याल भी किया गया है। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, बहुत बड़ी बात है, ये मैं कहता हूँ ब्रेकिंग न्यूज़ है कि बांग्लादेश का नाम रखा गया है सड़क के ऊपर, एक वो मैं कहता हूँ बोर्ड लगा दिए गए हैं और बांग्लादेश के नाम से रोड का नाम रखा जा रहा है। बड़ी बात है जी, वीडियो बहुत ही शानदार थी, यकीनन आपको भी पसंद आई होगी। इसके बारे में आपका क्या कहना है व्यूवर्स, और अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में जाइएगा, कमेंट कीजिएगा और इसके बारे में बताइएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।